ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੱਚਿਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ 'ਚ। ਆਪਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੀਜੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਮੇਰੀ ਦੁਨੀਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਅਗਲਾ ਪਾਠ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, 17ਵਾਂ ਪਾਠ। ਆਓ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਲੀ ਫਰਾਕ। ਸਤਵੀਰ ਅਤੇ ਮਨਦੀਪ ਦੋਵੇਂ ਸਕੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਹਨ। ਅੱਜ ਰੱਖੜੀ ਦਾ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਸਤਵੀਰ ਅਤੇ ਮਨਦੀਪ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਾਦੀ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਹੀ ਨਵਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਪਹਿਨਾ ਦਿੱਤੇ। ਦੋਵੇਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸਨ। ਸਤਵੀਰ ਨੇ ਮਨਦੀਪ ਦੇ ਗੁੱਟ ਉੱਤੇ ਰੱਖੜੀ ਬੰਨ੍ਹ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਲੱਡੂ ਖਵਾ ਕੇ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਤਵੀਰ ਤੇ ਮਨਦੀਪ ਦੋਵੇਂ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸੀ। ਰੱਖੜੀ ਦਾ ਦਿਨ ਸੀ, ਦਾਦੀ ਨੇ ਜਲਦੀ ਉਠਾ ਕੇ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਨਵਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਪਵਾ ਦਿੱਤੇ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਦੋਵੇਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸੀ। ਤੇ ਫਿਰ ਭੈਣ ਨੇ ਭਰਾ ਦੇ ਗੁੱਟ ਤੇ ਹੱਥ ਤੇ ਰੱਖੜੀ ਬੰਨ੍ਹ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਮਿੱਠਾ ਲੱਡੂ ਵੀ ਖਵਾ ਕੇ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਤਾ। ਸਾਡਾ ਤੋਹਫ਼ਾ, ਮਨਦੀਪ ਨੇ ਸਭ ਵੱਲ ਵੇਖਦਿਆਂ ਕਿਹਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਰੰਗ ਬਿਰੰਗੇ ਕਾਗਜ਼ ਵਿੱਚ ਲਪੇਟਿਆ ਇੱਕ ਡੱਬਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਤੋਹਫ਼ਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਤੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰੰਗ ਬਿਰੰਗੇ ਕਾਗਜ਼ ਵਿੱਚ ਲਪੇਟਿਆ ਇੱਕ ਇੱਕ ਡੱਬਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਮਨਦੀਪ ਨੇ ਸਤਵੀਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਆਪਣਾ ਡੱਬਾ ਖੋਲ ਲਿਆ। ਉਸ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਕੱਪੜਾ ਨਿਕਲਿਆ। ਦਾਦਾ ਜੀ, ਇਸ ਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਮਨਦੀਪ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ। ਬੇਟਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਨਣ ਲਈ ਪੱਗ ਹੈ, ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਵਾਂ ਸੋਚਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬੁਲਾਇਆ ਅਤੇ ਇਸ ਅਣਸੀਤੇ ਕੱਪੜੇ ਨੂੰ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਪਹਿਨਣਾ ਸਿਖਾਇਆ। ਹੁਣ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਇਸ ਕੱਪੜੇ ਦਾ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਿੱਤਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਬੇਟਾ ਇਹ ਤੇਰੀ ਪੱਗ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਸਿਰ ਤੇ ਲਾਈਦਾ। ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਤਰੀਕਾ ਸੁਝਿਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ, ਅੱਛਾ ਆ ਲਓ ਇੱਕ ਕੱਪੜਾ, ਇਹਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਹਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ, ਤਸਵੀਰਾਂ ਪਹਿਚਾਣੋ ਅਤੇ ਲਿਖੋ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਕੱਪੜੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਪਹਿਨਿਆ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਪਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪੱਗ, ਇੱਥੇ ਬੁੱਕਲ ਮਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬੁੱਕਲ, ਬੁੱਕਲ ਮਾਰਨੀ। ਇੱਥੇ ਦੁਪੱਟਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਚੁੰਨੀ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਣਸੀਤਾ ਕੱਪੜਾ ਪਹਿਨਣ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰੀਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚਿਓ? ਹੇਠਾਂ ਦਿੱਤੇ ਚਿੱਤਰ ਵਿੱਚ ਅਣਸੀਤੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਢੰਗ ਨਾਲ ਲੱਕ ਨਾਲ ਜਾਂ ਲੱਕ ਦੁਆਲੇ ਬਣਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਧਿਆਪਕ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਪਹਿਚਾਣੋ ਕਿ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੰਨੇ ਗਏ ਕੱਪੜੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਚਿੱਤਰ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਪਹਿਚਾਣੋ ਅਤੇ ਖਾਲੀ ਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਲਿਖੋ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਧੋਤੀ ਵੀ ਕਹੀਦਾ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਲੂੰਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚਿਓ? ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ। ਸਤਵੀ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਡੱਬਾ ਖੋਲ ਲਿਆ। ਉਸ ਵਿੱਚੋਂ ਫਰਾਕ ਨਿਕਲੀ। ਫਰਾਕ ਉੱਪਰ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਲਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਨਮੂਨਾ ਸੀ ਤੇ ਸਤਵੀਰ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀ ਫਰਾਕ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਫੁੱਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਮਨਦੀਪ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਸੀ। ਉਸਨੇ ਆਪਣੇ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਪਾਪਾ ਫਰਾਕ ਉੱਪਰ ਫੁੱਲ ਕਿਸਨੇ ਬਣਾਏ ਹਨ? ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੱਪੜੇ ਉੱਪਰ ਨਮੂਨੇ ਅਤੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਕਾਰਖਾਨਿਆਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮਿੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕੁਝ ਲੋਕ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਮੂਨੇ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਨਮੂਨੇ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਲੱਕੜ ਦੇ ਟੱਪੇ ਵਰਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਕਾਰੀਗਰ ਇੱਕ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਦੂਜਾ ਰੰਗ ਮਿਲਾ ਕੇ ਨਵਾਂ ਰੰਗ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਅਜਿਹੇ ਰੰਗ ਕਰਨ ਜਾਂ ਨਮੂਨੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲਲਾਰੀ ਜਾਂ ਕੱਪੜਾ ਠੇਕਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਾਰਖਾਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਆ ਵੇਖੋ,
डिजाइन तैयार करने लई वरते जांदे लकड़ी दे थप्पे। आ देखो वक् वक् तरीके दे डिजाइन। अगे की हुंदा है, मंदी दे पिता जी उन्हां नूं नेड़े रहिंदे इक ललारी दे घर लै गए। ललारी चुन्निया अते सूतां नूं रंग बिरंगे पानी दे कौलां विचों कढ रिहा सी। बच्चियां दा मन रंगां दी नवी दुनिया वेख के खुश हो गया। जद पिता जी ललारी कोल रह गए ते बच्चे बहुत खुश होए रंग बिरंगे रंगां नूं वेख के। हुण इत्थे दित्ती होई है किरिया। कागज ते अलग अलग रंगां दियां बूंदां लगा के उस नूं तय कीता जावे तां कि खोलण ते कई तरहां दे रंग बिरंगे नमूने प्राप्त हुंदे हन। हेठां दित्ती तस्वीर वेख के तुसीं आप इस तरहां दे नमूने तैयार करो। हुण इत्थे की कीता गया, मान लो आ कपड़ा है, इत्थे ओनू पहला आप ही तय करता ते इत्थे जे तुसी रंग ला दोगे, फिर उस तो बाद कपड़े नू खोलोगे तां इत्थे चारे पासे रंग लग्या होएगा। तुसी ये काम कर सकते हो, किसे भी रंग नाल कर सकते हो अपने घरे। अगे दूजी क्रिया दित्ती हुई है, दित्ते हुए चित्र विच पहले दोवे तारिया विच मनपसंद रंग भरो, फिर तीसरे तारे विच दोवे रंग मिला के नवा रंग तैयार करो। आ देखो जिवें लाल ते पीला रंग एक संतरी जिहा रंग बन जाता है। आओ आपां भी करिए। जे आपां पीला रंग ते गूढ़ा हरा रंग मिला दिंदे हां, इस नाल फिक्का हरा रंग बन जाता है। गूढ़ा रंग थोड़ा फिक्का पै जाता है। इसे तरह जे असी पीला ते नीला रंग मिला दिंदे हां, वो बन जाता है हरा। ये आप बना ले दो रंगों नु मिला के एक नवा रंग। अगे बढ़ते हैं, सही उत्तर दे अगे ये वाला निशान लगाओ। पहला, पग शरीर दे केड़े हिस्से ते पहनी जाती है? सिर, हाथ, गर्दन या मोढ़ा? सिर ते। फ्राक कौन पहनता है, मर्द, औरत, लड़का या लड़की? लड़की। भरा दे रखड़ी कौन बांधता है, मम्मी, बुआ, भैन या चाची? भैन। अगे हैगा है, प्यार नाल दित्ती भेट नू की आखदे हन? तोहफा, इनाम, चीज या उधार? तोहफा। अगे वधदे हां, ललारी ने कई चुनिया नू थां थां ते डंगा मारिया हुईया सन। अलग अलग रंगा नू मिला के तैयार कीते रंगा नाल चुनिया नू रंगिया। रंगन तो बाद ओ चुनिया नू नमक वाले पानी विच डोब दिंदा। उसने दस्या कि असी इस तरह करन नाल रंग पक्के हो जांदे हन। सीधी धुप विच सुकाउन नाल कपड़िया दा रंग उड़ जांदा है। मनदीप ने ललारी नू चुन्नी दियां गंढा खोलन लई कहा। गंढा अते तहां खोलन नाल चुनिया उपर रंग बिरंगे सोहणे सोहणे नमूने तैयार हो गए। ललारी ने बच्चियां नू कपड़ियां उत्ते नमूने बनाउन लई वरते जांदे लक्कड़ दे थप्पे भी दिखाए। आ देखो, ललारी लक्कड़ दे थप्पे नाल चुनिया ते रंग बिरंगे डिजाइन बना रहे है ते एह चुनिया रंगियां हुईयां ने। बच्चियां नू ललारी दे घर बहुत कुछ नवा सीखण नू मिलिया। घर वापस आके मनदीप जिद करन लगा, मैं भी लक्कड़ दे थप्पे नाल नमूने बनाउने हन। उसदी मम्मी ने कहा, बेटा
अपने घर लक्कड़ दे थप्पे नहीं हन। मनदीप दी दादी ने उसनू वक वक सब्जियां जिवें आलू अते भिंडी कट के थप्पे बना के दिते, क्योंकि उन्हां को लक्कड़ दे थप्पे नहीं सी। फिर उन्होंने की किया, कच्ची सब्जियां ही कट के बच्चियां नू दे दित्तियां जो थप्पे दा काम करनगियां जे उन्हां नू रंगा विच डुबो दिता जाए। इन्हां थप्पियां नाल बच्चियां ने साफ कागज ते चित्र तैयार किया। आ वेखो, आलू नाल तैयार किया गया नमूना। आलू नू इंज कट लिया गया, फिर रंग विच डुबो के इथे लाता गया। आ हैगा भिंडी दे थप्पे नाल तैयार किया गया नमूना। ठीक है बच्चों, अगे दिती गई है एक किरिया, आओ पढ़िए। किरिया 3, तुसी भी अजिहा कर सकते हो। अपने मन पसंद रंग लवो अते अलग अलग रंगा नू मिला के नवे रंग तैयार करो। आपा कर सकते हैं तैयार। दूजा, आलू नू चित्र विच दसे अनुसार कट लवो। तुसी अपनी मर्जी का डिजाइन भी बना सकते हो, या तो आलू नू इंज करके कट लो या अपनी मर्जी का कोई भी डिजाइन बना सकते हो। फिर साफ कपड़े ऊपर आलू दे थप्पे अते रंग दी मदद नाल चित्र बनाओ। 4, इसे तरह तुसी भिंडी शिमला मिर्च अते प्याज दी मदद भी ले जा सकती है ना थप्पियां नू बनाने लई। ठीक है बच्चों, अगे है, मनदीप द्वारा बनाए चित्र ऊपर अचानक सतवीर तो पानी डुल गया, कुछ थावां तो रंग उतर गया। मनदीप रोन लग पिया। उसकी दादी ने चुप कराउंदे होए मनदीप नू दसिया कि कुछ रंग कच्चे होण करके बेटा उतर जांदे हन। रंग उतर जान तो बाद कपड़े भी भद्दे दिसण लग जांदे हन, क्योंकि कच्चे रंग हुंदे ने ओ। फिर की हुंदा है, परंतु पक्के रंग खराब नहीं हुंदे। नाल ही दादी मां ने गल जोड़दिया कहा कि कपड़िया नू लंबे समय तक सुंदर अते टिकाऊ रखण लई उना दी सांभ संभाल करनी भी बड़ी जरूरी है। जे लंबे समय तक इस्तेमाल करना है अपने कपड़िया नू, तां उना दी संभाल भी जरूरी है। मैले कपड़िया नू धो के धुप विच सुका के प्रेस करके तय लगा के ट्रंका जा अलमारियां विच रखना चाहिदा है। ये बहुत जरूरी है, जे मैले हो जान फिर उन्हां नू तय करके ट्रंका जा अलमारियां च रखना चाहिदा, एक बार वो धो लैण। उस तो बाद इन्हां नू कीड़ियां अते टिड्डियां तो बचाउण लई ट्रंका अते अलमारियां विच नीम दे पत्तियां नू सुका के जा कपड़े विच मुश कपूर दियां गोलियां बंद के रखिया जाता है, ताकि इन्हां नू कीड़े या टिड्डियां आके ना टुकन। बच्चियां नू इंज जापिया जिवें खेड खेड विच ओहो एक नवी दुनिया घूम आए होण। है ना बच्चों, अगे हैगी है याद रखण योग गल्ला। कपड़िया उपर नमूने अते डिजाइन बनाउण लई लक्कड़ दे थप्पे वरते जाते हन। वर्तमान समय विच नमूने अते डिजाइन बनाउण लई मशीनां दी वरतों होण लगी है। ललारी कपड़े रंगदा है। अगे मिलान करो। रखड़ी गुट्टे बंधी जांदी है, पग सिर ते, साड़ी औरत पांदी है, ललारी कपड़ा रंगदा है, लड्डू मिठाई हैगी है रंग लाल। अगला है, खाली स्थान भरो। निम पद्दे, ललारी, रखड़ी, नमूने। भैन अपने भरा दे गुट ते रखड़ी पांदी है। अगला, कौन कपड़े रंगदा है बच्चों? ललारी कपड़े रंगदा है। कपड़े नू सुंदर बनाउन लई उस उपर की बनाए जांदे ने? नमूने। रंग उतर जान तो बाद कपड़े पद्दे दिखाई दिंदे हन। किस दे पत्ते सुका के ट्रंका
ट्रंकां विच रखे जाते हैं निम दे। अगे है गए, कपड़े रंगन तो बाद केहो जहे जिसते हन, कपड़े रंगन तो बाद ओहो रंग बिरंगे दिसते हन। अगला, रंग उतर जान तो बाद कपड़े केहो जहे दिसते हन, रंग उतर जान तो बाद कपड़े पद्दे दिसते हन। अगला, थप्पा किस चीज दा बनिया हुंदा है, थप्पा लक्कड़ दा बनिया हुंदा है। एसी बच्चों, आज की क्लास में उम्मीद कर दिया तुहानू वधिया लगी होएगी। हुण आपां अगली क्लास च मिलांगे, तद तक अपना ध्यान रखियो। सत श्री अकाल।